कितनी स्पीड से घूमता है, एक नॉर्मल घूमना हाँ। और 3 गुना घूमना। वो साउंड करे भाई, मत मारो, हैं? मत मारो, ओके है सब। हाँ, क्योंकि आप अगर उस चीज़ को नोटिस करोगे तो आपको लगेगा साउंड आ रही है। हाँ मुझे लग रहा है, चलाते हुए ज़्यादा लग रहा है। लगेगा, क्योंकि अभी नहीं है नॉर्मल आवाज़ है। अच्छा ठीक है, अगर ये आवाज़ बढ़ेगी फिर? 2 साल की वारंटी है ही ना, क्यों टेंशन में आ रहे हो? क्यों आ रहे हो टेंशन में? हाँ वो बात है, 2 साल की है, क्या दिक्कत है? मतलब लॉन्ग राइड पे जा सकते हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है फिर। सर्विस करा दी पहले? सर्विस तो पहले हो चुकी, कितने में प्राइस? 7.5? 350 में। कल चेन लूप करवाई मैंने बाहर से, कल शोरूम बंद था। करा करोगे? हाँ बाहर 500 किलोमीटर बाद। ऐसा तो ना, रास्ते खराब है, हाँ। धूल वाले हैं, ओपन चेन होती है, ड्राइव हो जाएगी तो बहुत साउंड करेगी।